है दोस्तों, आज लेकर आए हैं लैपटॉप की बैटरी और उसको आज सही करेंगे और देखेंगे इसके अंदर क्या क्या खराबी है। दोस्तों उससे पहले इसको खोल लेंगे हम पेचकस की सहायता से। उसके अंदर वो BMS लिख रहा है और हमारी ये 4 कलर बैटरी लिख रही है ब्राउन। और दोस्तों इसकी स्पोर्ट वायरिंग है, इसको हम हटा देंगे चारों तरफ से और इसको हम फिर चेक करेंगे इसके अंदर कितनी खराब है कितनी सही है बैटरी। इसको खोलने के बाद मैंने इसको सफा कर लिया, इसको मैं चेक करता हूँ। दोस्तों मेरे पास मल्टीमीटर नहीं है, मैं इस लाइट से चेक करता हूँ। जो सही होंगे वो लाइट जल जाएगी और जो खराब होंगे उससे लाइट नहीं जलेगी। दोस्तों सबसे पहले मैं इसको चेक करता हूँ, प्लस में प्लस माइनस माइनस लगा। दोस्तों ये सही है, इसको हम इधर रखेंगे। तो दोस्तों दूसरी चेक करेंगे और उसको यहाँ पे देखेंगे। दोस्तों ये हमारा ख़राब हो चुकी है, मतलब ये ख़राब है, इसको हम इस साइड रखेंगे। दोस्तों जो सही है उसको हम इस साइड रखने के बाद दोस्तों ये भी सही है हमारी। दोस्तों इनमें बैटरी बहुत कम ख़राब करती हैं। दोस्तों इसको हम अब रिपेयर करेंगे। और दोस्तों ऐसी वीडियो देखना अच्छा लगता है तो मेरे चैनल सब्सक्राइब करना। दोस्तों जय हिंद।